بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام علیکم اسٹوڈنٹس، ویژول سی شارپ کے پروگرام کے سلسلے میں عدنان احمد آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو انشاءاللہ آج ہم ویژول سی شارپ میں ایک پروگرام کرتے ہیں جس میں ہم ایسا کرتے ہیں کہ ایک ٹیکسٹ باکس بنائیں گے، ٹھیک ہے؟ ایک ٹیکسٹ باکس میں ہم ڈریگ اینڈ ڈراپ کی فیسلٹی کس طرح کریٹ کر سکتے ہیں. جس طرح آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، آپ نے فرض کہ ایم ایس ورڈ کھولا ہوا ہے اور یا ایم ایس ایکسل کھولا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ ایک جگہ سے کوئی ڈیٹا کاپی کر کے دوسری جگہ پیسٹ کرتے ہیں، یا ایک سلیکٹ کرتے ہیں کوئی ڈیٹا اور دوسری جگہ ڈریگ کر کے اس کو پیسٹ کر لیتے ہیں. تو وہ فنکشن ہم سی شارپ میں کس طرح اپلائی کریں گے، تو ٹھیک ہے، یہ ہم پروگرام کرتے ہیں. تو دیکھیں جی، پہلا ہم پروجیکٹ شروع کریں گے. فائل میں گئے، نیو میں کلک کیا، جیسا کہ آپ کو میں نے بتاتا ہوں، ٹھیک ہے؟ کیونکہ سی شارپ میں جب بھی آپ کوئی کام کرتے ہیں تو ایک نئے پروجیکٹ میں کرتے ہیں، فائل نہیں بناتے، یہاں پروجیکٹ ہوتا ہے. تو یہ ونڈوز فارم اپلیکیشن آپ نے بنائی کیونکہ ہم نے ویژولی پروگرامنگ کرنی ہے. یہاں آپ نے پاتھ دینا ہے، ٹھیک ہے، کس پاتھ میں آپ نے اپنے پروجیکٹ کو سیو کرنا ہے. یہاں کوئی بھی نام دے دیں، فرض کیا لکھ دیں ڈریگ اینڈ ڈراپ، ٹھیک ہے، ویژول سی شارپ اس میں آپ نے کرنا ہے. تو اوکے کر دیں تو یہ آپ کے سامنے ایک پروجیکٹ کریٹ ہو جائے گا. تو یہ دیکھیں فارم کریٹ ہو جائے گا آپ کے سامنے. تو کریٹ، کیونکہ یہ ذرا ہیوی سافٹ ویئر ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا، تو اس میں ذرا وقت لگتا ہے پروجیکٹ کریٹ کرنے میں، کیونکہ مختلف فنکشنز اتنے اپلوڈ ہو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس میں مختلف قسم کی لائبریریز ہوتی ہیں، وہ اپلوڈ ریم میں آ رہی ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں آپ کے سامنے ایک نیا فارم کریٹ ہو چکا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اس کو بند کر دیتا ہوں میں. چلے تو یہ دیکھیں سامنے آ گیا. تو ایسا کہتے ہیں سب سے پہلے اسٹیٹل بار کا جو فارم ون ہے اس کو ہم نام چینج کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ دیکھیں ٹیکسٹ لکھا ہے، آپ کو میں نے بتایا تھا ادھر ٹیکسٹ سے چینج ہوتا ہے. کوئی بھی نام دے دیں، کیا دے دیں، مینیو آف ڈریگ اینڈ ڈراپ، ٹھیک ہے جی، کوئی بھی نام دیکھ سکتے ہیں. تو یہ دیکھیں آپ کے سامنے آ گیا. اوکے، اچھا دوسری بات ہم نے یہ کرنی ہے کہ میں نے بتایا تھا ٹیکسٹ باکس لانا ہے، کیونکہ ہم نے ٹیکسٹ باکس پہ ڈریگ اینڈ ڈراپ کرتے ہیں، کیونکہ ٹیکسٹ کا کام ہم نے کرنا ہے تو ٹیکسٹ باکس ہی ہوگا. اچھا غور سے دیکھیں، یہ ٹیکسٹ باکس جب بھی آپ ڈریگ کریں گے نا تو یہ سنگل لائن میں ہوگا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس ٹیکسٹ باکس کو ملٹیپل لائنز کریں تو دیکھیں یہ جو آپ کو ایرو کا نشان نظر آ رہا ہے اس کو کلک کریں، ملٹیپل لائن کو یہ دیکھیں یہ کلک کر دیا. اوکے، اب آپ اس کو چاروں طرف گھما سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جتنا بھی آپ کا فارم ہے آپ اس کو یہ دیکھیں، تو یہ فائدہ ہوتا ہے، یہ دیکھیں یہ آپ نے جتنا بھی آپ اس میں ڈریگ اینڈ یا دیکھیں، ٹھیک ہے نا، ملٹیپل لائنز آپ کے سامنے. اب یہ ٹیکسٹ ہے تو ٹیکسٹ باکس، لیکن آپ اس میں ملٹیپل لائنز انسرٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ آپ کا فارم کریٹ ہو گیا. اچھا اب یہ دیکھیں ٹیکسٹ باکس آیا ہے، تو اس کا نام میں چینج کر لیتا ہوں، یا بائی ڈیفالٹ یہی رہنے دیں یا آپ اس کا نام چینج کر دیں، مرضی آپ کی، ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیں اس کا یہ ٹیکسٹ باکس ون ہے، تو ایک قسم کا یہ نوٹ پیڈ ہی بن گیا. تو آپ اس کو نام دے دیں نوٹ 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 پیڈ ٹیکسٹ باکس، مرضی ہے کوئی بھی دے دیں آپ، انڈر اسکور ڈال دیں نوٹ انڈر اسکور ٹیکسٹ باکس. اوکے، یہ کرنے کے بعد آپ اس میں اسکرال بار بھی انسرٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے ہوریزنٹل ہو چاہے ورٹیکل ہو. تو دیکھیں آپ اس میں اسکرال بار ایس میں آپ اس میں تلاش کریں، یہ دیکھیں اسکرال بار آ گیا آپ کے سامنے، ٹھیک ہے نا؟ تو یہ آپ کہہ رہے جی کون سا ہاریزنٹل چاہیے کہ ورٹیکل چاہیے، تو میں چاہتا ہوں ورٹیکل آ جائے اسکرال بار. تو دیکھیں آپ کے سامنے ورٹیکل اسکرال بار آ گیا. اوکے، اچھا میں اس میں ایک اور چیز بھی، یہ دیکھیں یہ جو منیمائز بٹن ہے، یہ ریسٹور بٹن ہے، ٹھیک ہے، میکسیمائز اس کو بھی میں ڈسیبل کرنا چاہتا ہوں. تو فارم پہ کلک کریں اور میکسیمائز بٹن ایم، یہ دیکھیں میکسیمائز باکس، اس کو فالس کریں، ٹھیک ہے. اسی طرح منیمائز باکس، اس کو فالس کریں. دیکھیں دونوں فالس ہو گیا. تو اب یہ آپ اس کو رن کریں، دیکھیں اس کا ریزلٹ، ریزلٹ آئے گا اس سائٹ پہ، لیکن میں چاہتا ہوں یہ جو فارم جب رن ہو تو یہ سینٹر سکرین پر آئے،
तो ये देखें एक साइड पर आया, लेकिन मैं चाहता हूँ जब भी मैं रन करूँ इसको सेंटर स्क्रीन पर आए ना, तो वो तो आपको मैंने बताया है। तो इसको जो सेंटर, इसको फॉर्म पे पहले क्लिक करेंगे, ठीक है, तो आप ये देखें स्टार्ट पोजीशन आपको नजर आ रही है, इसको आप कर दें सेंटर स्क्रीन, ठीक हो गया ना। आप देख लें जी, अच्छा इसका कलर वगैरह आप चेंज कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है, ठीक है। इसका बैक कलर, ये जो स्क्रॉल बार है ये कलर, ओके, ये आपकी मर्जी है, जिस तरह आप चेंज कर सकते हैं। तो ये तो ऑप्शनल है, ये देखें टेक्स्ट बॉक्स आ गया आपके सामने, ओके, ठीक है जी। अच्छा जी, पहला स्टेप ये है कि हम कोई ऐसी वेबसाइट खोलते हैं जिसमें से कोई टेक्स्ट होगा ना, तो हम वहां से ड्रैग करेंगे और या ड्रॉप करेंगे, देखते हैं होता है कि नहीं। पर से मैंने एक ये वेबसाइट खोली हुई है विकिपीडिया की, इसमें विजुअल शिशार का कुछ टेक्स्ट है, ठीक है। ये देखिए मैं चाहता हूँ यहाँ आए, लेकिन इसको पहले रन करें ना, रन करें प्रोजेक्ट को। अब ये देखिए आपके सामने आया, अब मैं चाहता हूँ कि इसमें से कुछ डेटा ड्रैग हो जाए, तो आप देख रहे हैं ड्रैग नहीं हो रहा, लेकिन कॉपी हो रहा है। ये गौर से देखें, राइट क्लिक किया कॉपी और पेस्ट, ये तो काम हो रहा है, लेकिन मुझे ये काम नहीं चाहिए। मैं चाहता हूँ कि ड्रैग एंड ड्रॉप का ऑप्शन, ठीक है, मैं यहाँ से टेक्स्ट को पकड़ूँ और जिस तरह ये है ना, ये देखिए ये इसी इस कार ड्रैग एंड ड्रॉप, तो ये मुझे किस तरह चाहिए। तो इसके लिए आपने काम करना है, इसमें एक प्रॉपर्टी होती है, ये पहले टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करें, फॉर्म पे नहीं टेक्स्ट बॉक्स पे, क्योंकि टेक्स्ट बॉक्स की प्रॉपर्टी है, ओके। अलाउ ड्रॉप का आपके सामने एक प्रॉपर्टी नजर आएगी, ये देखेंगे अलाउ ड्रॉप, ये फॉल्स है, इसको आपने ट्रू कर दें, ठीक है ना। तो पहला स्टेप आपने ये करना है, ठीक है जी। अच्छा, अब हमने दूसरी प्रॉपर्टीज में चेंज करनी है, ये तो आपने कर लिया ना, अलाउ ड्रॉप, ठीक है। अब दूसरा काम आपने ये करना है कि आप इवेंट्स में आए, ये देखिए इवेंट्स का बटन आपको नजर आ रहा है, इसमें बहुत बेशुमार इवेंट्स होते हैं, तो मैंने टेक्स्ट बॉक्स को आपने क्लिक करना है, ठीक है जी, और इवेंट पे क्लिक करके आपने इधर बहुत सारे इवेंट्स आप देख रहे हैं, ठीक है। इधर ये देखिए ड्रॉप नजर आ रहा है, ड्रैग ड्रॉप, ड्रैग इंटर, ड्रैग लीव, ड्रैग आवर, इसमें आप अपनी कोडिंग कर सकते हैं, मर्जी है, ठीक है। अगर आप चाहते हो ड्रैग एंड ड्रॉप पे अपने कोडिंग करें तो यहाँ भी कर सकते हैं, ड्रैग इंटर पे करें यहाँ भी कर सकते हैं, ड्रैग लीव पर करें, मैं चाहता हूँ ड्रैग इंटर पे कोडिंग करना, ठीक है ना। तो इधर क्लिक करके आप डबल क्लिक भी कर सकते हैं, ठीक है, ये डबल क्लिक कर दिया तो ये देखिए आपके सामने कोडिंग का ऑप्शन आ गया। नोट आपने नाम दिया था टेक्स्ट बॉक्स और ड्रैग इंटर पे अब मैं कोडिंग करने जा रहा हूं, तो अब ये देखें किस तरह कोडिंग करेंगे इसमें, ये देखें। अच्छा, यहाँ आपने अब कोडिंग शुरू करनी है जी, देखें आप कोडिंग शुरू करते हैं। एक इवेंट है आपके सामने, ठीक है, ड्रैग एंड ड्रॉप का, डॉट लगाया आपने, तो इसमें आपने मुख्तलिफ देख रहे हैं, इसमें सजेशन बॉक्स में आप देख रहे हैं, ठीक है, इसमें हम लिखेंगे इफेक्ट, इफेक्ट इफेक्ट आपको नजर आया, ठीक है, इसको आप करके आपने अब डॉट लगा के ड्रैग ड्रॉप इफेक्ट्स होगा, या इक्वल टू लगा के ड्रैग, जी ड्रैग ड्रॉप इफेक्ट्स इक्वल टू लगा के, ओके, ये देखें इफेक्ट्स आ गया, डॉट कॉपी और सेमी कॉलम, यानी कि ये इसमें क्लास है और ये इसका फंक्शन है, ठीक है, कॉपी, समझ आई ना। इफेक्ट्स हमने लिखे, देखिए आपके सामने नजर आ रहा है इसका इवेंट, ई लगा के ई डॉट इफेक्ट, ठीक है, इज इक्वल टू, यानी कि ड्रैग एंड ड्रॉप के इफेक्ट्स जो है वो कॉपी हो जाए, ठीक है, कहाँ कॉपी हो जाए, मतलब इफेक्ट्स में कॉपी हो जाए। एक तो आपने काम ये करना है, दूसरा काम आपने ये करना है कि यार कॉपी तो हो जाए, लेकिन कहाँ कॉपी हो, आपने टेक्स्ट बॉक्स में कॉपी करना है, ठीक है। तो टेक्स्ट बॉक्स आपने क्या नाम दिया हुआ है, नोट, मेरा ख्याल है, हाँ नोट, ये नोट टेक्स्ट बॉक्स दिया हुआ, यहाँ कॉपी हो तो इज इक्वल टू लगा के ई डॉट डेटा डॉट गेट डेटा, इसमें आपको नजर आ रहा होगा गेट डेटा, ये देखिए नीचे नजर आ रहा है ये गेट डेटा, ई डॉट गेट डेटा डॉट गेट डेटा, ठीक है जी। और इसमें आप जो फंक्शन इस्तेमाल करेंगे वो करेंगे डेटा फॉर्मेट, डेटा फॉर्मेट, बिल्कुल ठीक है, डेटा फॉर्मेट डॉक टेक्स्ट, ये ओके, सेमी कॉलन लगाएं, तो ये आपके सामने, लेकिन इसमें मसला क्या आ रहा है, देखें
हाँ, कैन नॉट इम्प्लिसिटली कन्वर्ट द टाइप ऑब्जेक्ट ऑफ द टेक्स्ट बॉक्स। ठीक है जी। हाँ, जैसा कि आपको पता है टेक्स्ट बॉक्स में जो डेटा होता है वो स्ट्रिंग की शक्ल में होता है ना, तो आपने इसको स्ट्रिंग में कन्वर्ट करना है। ओके, तो आपने किसमें कन्वर्ट करेंगे? डॉट टू स्ट्रिंग। ये देखें, डॉट टू स्ट्रिंग ये फंक्शन है और ये आपने लगा दिया इसके साथ। ठीक है जी, टू स्ट्रिंग। ओके, अभी मसला आ रहा है, देखते हैं क्या मसला है। फॉर, अच्छा इसमें कुछ ब्रैकेट का मसला होगा मेरे ख्याल। ठीक है, यहाँ हमने एक चीज भूल गए, डॉट टेक्स्ट लगाना है जी यहाँ, क्योंकि टेक्स्ट बॉक्स है ना यहाँ जी, डॉट टेक्स्ट लगाएंगे। अब ये देखिए आपके सामने काम मुकम्मल हो गया। ठीक है, अब इसको रन करता हूँ मैं, और ये वेबसाइट जो मैंने खोली थी इसको आप लाए। ठीक है जी, सॉरी सॉरी, गिर गया। इसको मैक्सिमाइज करें, पहले रन करें ना आप, पहले तो इसको ऑफ करें, पहले इसको मैक्सिमाइज करें, अब रन करें, इसको जरा साइड पर ले आए और इसके जो वेबसाइट है वो ले आए। अब ये देखिए मैं इसको ड्रैग करता हूँ। ठीक है जी, बिल्कुल, ये देखें फ्रेमवर्क तक कॉपी हो रहा है। ठीक है, प्रोडक्ट से लेकर पी नहीं रोड जब से लेकर, अब मैं चाहता हूँ जरा ये कॉपी हो जाए, देखते हैं। ठीक है, आना तो ये होना ये चाहिए कि जो जहाँ तक आपने कॉपी किया उसके बाद ये कॉपी होना, देखते हैं होता है कि नहीं। ये देखें, लेकिन नहीं हुआ, ये है कि जो पिछला वाला जो आपने टेक्स्ट ड्रैग किया था वो बिल्कुल वॉश हो गया, और ये जो नया वाला आपने टेक्स्ट कॉपी कर रहे हैं ये ड्रैग हो गया। तो ये एक मसला है, इसको हम ठीक किस तरह करेंगे? देखिए दोबारा देखें, ये देखें, ये देखें, तो एक मसला है, इसको हम ठीक करते हैं। आइए ठीक करें इसको। तो उसके लिए क्या करें जी, पिछला डाटा भी रहे और जो आप नया डाटा कॉपी कर रहे हैं ड्रैग कर रहे हैं वो भी रहे, तो उसके लिए आप एक चीज करते हैं, कर सकते हैं। ये देखें, ये एक ऑपरेटर आपने पढ़ा होगा, कंपाउंड ऑपरेटर, ये ठीक है, एक तरीका तो ये है। ठीक है, और दूसरा तरीका आपको मैं बता रहा हूँ ये भी है कि आप ये जो नोट पैड जो आपने बनाया था टेक्स्ट बॉक्स, इसको आप वही नाम दें, नोट पैड प्लस। ये दो तरीके हैं जी आपके पास, यानी कि जो टेक्स्ट बॉक्स में जो डाटा है वो प्लस हो जाए, जो टेक्स्ट बॉक्स में पहले से मौजूद है उसके साथ प्लस हो जाए, यानी कि इसको वॉश ना करें उसी के साथ ऐड हो जाए। एक तो तरीका ये हो गया, और दूसरा तरीका मैंने अभी बताया है कि आप कंपाउंड वो जो ऑपरेटर है वो आप यूज कर सकते हैं, ये वाला, ये देखिए प्लस। ठीक है ना, अब आप रन करें जरा, अब रन कर दिया, इसको साइड पे ले आए, ये लाए। अब देखिए मैं इसको ड्रैग करता हूँ ना, बल्कि इसको इसको मैं ड्रैग करता हूँ, इसको आप ये देखिए, ये मैंने ड्रैग किया। अब मैं इसके बाद ये वाली लाइन ड्रैग करता हूँ, तो ये देखें क्या असर होगा। ये देखें बिल्कुल ठीक हो गया जी, यानी कि जो पिछला वाला डेटा था उसने इसको वॉश नहीं किया, खत्म नहीं किया। ठीक है, इसी तरह मैं दूसरा तीसरी लाइन ये करता हूँ, वाइल से लेकर वंस तक, ये देखें बिल्कुल ठीक हो गया, समझ आ गई ना। तो मतलब पिछले वाले डेटा भी रहने दिया और जो आपने नया डेटा ड्रैग कर रहे हैं उसको भी वो उसके साथ कंकेटिनेट कर रहा है, कॉपी कर रहा है। ठीक है, मतलब पिछला वॉश नहीं हुआ, तो ये एक फायदा हो गया इसका। तो इसमें मुख्तलिफ ऑपरेटर्स आप यूज कर सकते हैं। ठीक है जी, तो ये देखिए आपके सामने ये इसका कमांड है, फिर दोबारा देख लें जी, नोट पैड में हमने कोड लिखा है, तो नोट पैड में जो ये आप क्लास इस्तेमाल करेंगे वो ये वाली है, ड्रैग ड्रॉप इफेक्ट्स हैं, डॉट कॉपी। ठीक है, वो आपने ई डॉट इफेक्ट में स्टोर कर दिया, उसके बाद आपने नोट पैड का जो आपने नोट टेक्स्ट बॉक्स बनाया था उसका डेटा, वो जो आपने टेक्स्ट बॉक्स जो ड्रॉप कर रहे हैं, ठीक है, वो डेटा फॉर्मेट डॉट टेक्स्ट, उसको पहले स्ट्रिंग में चेंज किया। ठीक है, स्ट्रिंग होता है, स्ट्रिंग में चेंज करने के बाद आप उसको टेक्स्ट बॉक्स में स्टोर कर देंगे, क्योंकि ये आपको समझ आ रही है, ये आपका कौन सा ऑपरेटर है, सैमन ऑपरेटर। ठीक है, और ये मैंने प्लस इसलिए लगाया है कि आपका जो पिछला वाला डाटा है वो वॉश ना हो, ठीक है, उसी के साथ ये मिलता रहे, तो इसे कहते हैं कंपाउंड ऑपरेटर। ठीक है, कंपाउंड आप कह सकते हैं इसको, कंपाउंड आप कह लें इसको अर्थमेटिक ऑपरेटर। ठीक है, एक अर्थमेटिक ऑपरेटर प्लस इसे लगाया हुआ है।
तो ये इसका कोड है, तो आपके जहन में रहे। तो ये हमने छोटा सा प्रोजेक्ट किया था जी, और उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा, जिसमें हमने टेक्स्ट बॉक्स बनाया, ठीक है। उस टेक्स्ट बॉक्स को हमने मल्टीपल लाइन में चेंज किया, उसमें आप मुख्तलिफ वेबसाइट से या जहाँ से भी चाहें अपना डाटा ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है जी। तो उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी, लाइक कीजिए ज़रूर, ठीक है। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, इंशाल्लाह फिर अगले लेक्चर में दोबारा हाजिर होते हैं। उस सब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम।